नमस्कार। आज मैं बना रही हूँ हल्दी, अदरक और शहद वाला दूध। यह दूध हमारे इम्यून सिस्टम को तो मजबूत बनाता ही है, साथ ही खांसी और सर्दी के लिए एक प्राकृतिक उपचार है। गले में खराश भी हो, कफ कोल्ड, उसके लिए बहुत लाभदायक है। जोड़ों के दर्द के लिए लाभदायक है। हल्दी में एंटीबायोटिक गुण तो होते ही हैं और साथ ही कैल्शियम का भी अच्छा स्रोत है। तो देखिए, कच्ची हल्दी को मैंने पीस लिया था, इसका पेस्ट बना लिया था। तो मैंने ये 2 कप दूध में डाला है और अदरक को भी कस लिया था। ये थोड़ा सा इसमें अदरक कसा हुआ है, ये अदरक डाल दूँगी। उसके बाद इसको थोड़ा देर पकाएंगे, 1-2 उबाल आने तक इसको हम चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए, इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है, बहुत अच्छी तरह उबल गया है। ये हल्दी और अदरक शहद का दूध दिमाग के लिए भी बहुत अमृत के समान काम करता है। अब देखिए, इसमें मैं गैस बंद करने के बाद 1 चम्मच शहद डाल दूंगी। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। जिसको शहद अच्छा लगता है या कोई मीठा नहीं लेता है तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको डालेंगे। मैंने इसमें शहद डाला है, मेरे को बहुत अच्छा लगता है, तो हम इसमें शहद डाल करके इस दूध को सर्व करेंगे। अगर आपको भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखिए कि इसका कितना अच्छा रंग आया हुआ है, कितनी अच्छी तरह से ये पक गया है और बहुत स्वादिष्ट भी होता है। ऐसी बात नहीं है, ये स्वादिष्ट भी बहुत है। देखिए कितना गाढ़ा हो गया, थोड़ा सा इसको पकाया था मैंने। ये देखिए, बहुत स्वादिष्ट है। एक बार अवश्य ट्राई करिए। आप भी पीजिए, अपने बच्चों को भी पिलाइए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। टेस्ट एंड हेल्थ शास्त्र में आपका स्वागत है। धन्यवाद।